दादी और बंदर मिलकर एक सुंदर बर्फ का घर बनाते हैं। दादी दूर दूर से बर्फ लाती है और बंदर भी मेहनत से बर्फ जोड़ता है। कुछ ही समय में घर तैयार हो जाता है। दोनों खुशी खुशी अंदर बैठकर आम का जूस पीते हैं। एक दिन जब दादी और बंदर घर पर नहीं होते, तब एक भालू आकर घर को तोड़कर पिघला देता है। लौटकर सब देखकर दादी और बंदर दुखी होकर रोने लगते हैं। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।